सकारात्मक सोच को आओ सारे भारत में फैलाए, सकारात्मक ऊर्जा का आओ सब में संचार कराए। ऐसा ना हो कि हम अपनी जिम्मेदारी भूल न जाए, क्यों इंतजार करें हम किसी का आओ एक मशाल जलाए। सकारात्मकता के उदय का चलिए हम उद्घोष कराए। आरजेएस जय हिंद के नारों से अपना देश जगाए। आरजेएस वंदे मातरम से सारी सरकार जगाए। Are based on the caste system, Sindhi society is conspicuous by its absence. Other languages have strong presence of Dalit literature as a trait, and we do not have Dalit literature in Sindhi language. Instead, we have a strong presence of literature of Sindhi local. जहाँ मेरी बहन ने छोड़ा था, मैं वहाँ से पकड़ता हूँ. The trend of Sindhi community in India, popularly known as Sindhiyat movement, which had the issue of inclusion of Sindhi language in the Indian constitution, which could be achieved only after the struggle of 2 decades. At the time of migration to India, many Indian writers had spent their youth in Sindh. Therefore, the depiction of composite Sindhi society while in Sindh and harmonious living with Muslim neighbors and friends was also depicted. They had loving memories of the times spent together, tinged with sense of loss. Many who left were made to believe that they would soon return back to their homes and hearts of their ancestors. This gave rise to literature of Natalia. This trend continues to cut across all literary traits and generations. अभी भी सिंध की सालोनी, सिंध की याद की बातें लिखी जाती है, अपने रूट्स की बातें की जाती है. इन दिस रेस्पेक्ट टू शॉर्ट स्टोरीज ऑफ दाना भारती क्लेम एंड दस्तावेज आर इम्पोर्टेंट. इन दस्तावेज द मेन कैरेक्टर रिमेंशंस अबाउट हिज पेजर पर्सनल फ्रेंड हु हैड मॉर्गेज हिज लैंड टू हिम अगेंस्ट लोन. दे आर इंड्यूस्ड बाय हिज फॉन्ड फेलोशिप विद हिम. Fill on the document, the document is destroyed. Poverty Hira Nandani is Benji Nani, my maternal grandmother, is another piece of Natalian literature about bygone time. Sundari Uttam Chandani's story Boodi, a Brazilian doll, describes youthful, beautiful girl of Vedra masters, reduced to poverty to fill pockets at various households. Though she has lost her physical beauty, but is now endowed with the beauty of self-confidence, born out of dignity of labor. Kala Prakash Khanwa speaks about life in the native village Khanwa, and a small child is looking forward to see the same life in India, and he does not grasp the reality of partition. That way we have novels also, Govind novels, Mali's novel, Pakhera Valran Khan Vichriya is about a character जो बोलता है मैं अपनी मातृभूमि नहीं छोड़ूंगा. वो जिद पे और मातृभूमि नहीं छोड़ता. और कृष्ण खटवानी का जो नॉवेल है तरंदर बादल, जो बहुत बाद में छपा, उसमें वो एक किरदार है जिसने दुनिया भर का साहित्य पढ़ा है, गहन सोच का मालिक है. वो अपने को खाली समझता है. वो बोलता है सिंध की मुझे जरूरत हो नहीं हो, लेकिन मुझे सिंध की जरूरत है. वेरी गुड. राष्ट्रीय सिंधी भाषा सिंध के बगैर विकास परिषद द्वारा ये कार्यक्रम लेखक मंच रण में चला जाता है. नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला के अंतर्गत चल रहा है और 1 मार्च को ये कार्यक्रम लेखक मंच पर प्रस्तुत किया गया और वक्ता सिंधी भाषा को लेकर बातचीत कर रहे हैं.
दिल्ली के प्रगति मैदान में ये राष्ट्रीय पुस्तक न्यास द्वारा 5 मार्च तक मेला आयोजित है। जय हिंद, जय भारत। आरजेएस पॉजिटिव मीडिया के लिए उदय। फीचर्स पर्टेनिंग टू फोनोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, सिंटेक्स, सिंधी की उपभाषाएं, सिंधी की लिपियां, सिंधी लिपियों की एक अपनी तारीख है, अपनी हिस्ट्री है, सिंधी की वोकैबुलरी, उसके स्टेजेस ऑफ ग्रोथ, प्री पार्टीशन, पोस्ट पार्टीशन, और पार्टीशन के बाद सिंधी भारत के मुख्तलिफ राज्यों में आके बस गए, तो उसमें सिंधी भाषा पे बहुत चेंजेस आए हैं, एक कल्चरल चेंजेस आए हैं, लोकल लैंग्वेजेस का इम्पैक्ट आया है, ग्रामर भी ग्रामेटिकल चेंजेस आ रहे हैं, idioms phrases नहीं रहे, dialects के differences नहीं रहे, भाषा और भाषा के बोलने वाले और साहित्यकारों की भाषा में बहुत एक तफावत आ गया, एक difference आ गया है। इसमें भी एक topic है, changes in the structure of Sindhi language after partition due to social conditions, के social conditions जो change हुई है Sindhis की, उस पर और उसमें जो सेक्शन बी है पेपर वन का, वो सिंधी साहित्य पे है, जिसमें सिंधी साहित्य को जो सिंधी लेखकों ने प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक दौर में बांटा है, लेकिन जो यूपीएससी ने सिंधी विषय को बांटा है वो है अर्ली मेडिवल पीरियड, लेटर मेडिवल, रेनेसांस और मॉडर्न, इन 4 पार्ट्स में डिवाइड किया है। इस पर भी कंटेंट अवेलेबल है, शेयर कर देंगे अगर किसी को चाहिए तो। और पेपर टू में गद्य और पद्य की मिला के 16 किताबें हैं, जिसमें 6 किताबें काव्य की, जिसमें शाह सचल स्वामी पे एक एक पुस्तक, कवि किशनचंद बेवस की सामुदी सिपू, रोशन छावरो, नारायण श्याम सिंधी के बहुत अच्छे लेखक हैं, उनके उनकी किताब रोशन छावरो है, और आखिरी जो काव्य की किताब है वो वीरांगे खां पोएट सिंधी शहर जी चूंड कंपाइल बाई हरुमल सदारंगण। ये 6 किताबें काव्य की हैं, 2 किताबें नाटक की हैं, मदन जुमानी द्वारा जी द्वारा लिखी गई काको कलुमल, एक पात्री नाटक, बेहतरीन सिंधी नाटक एक मजमुआ है सिंधी नाटकों का, एम कमल जी ने संपादन किया है उसका, 2 किताबें जिनका जिक्र सर ने भी किया, एक सतत नॉवेल की है, उपन्यास की सत्य भी है जो कृष्ण खटवानी जी ने लिखी है, पखीरा वलर का बिछड़ा जिनका सर ने जिक्र भी किया, जिसके किरदार सावल का, गोविंद माली जी की किताब वो सिलेबस में है, 2 कहानियां बंधन रिटन बाय सुंदरी उत्तम चंदानी जी उनका भी जिक्र हुआ, और आखिर में एक तंकीद और मजमून, इस पर 2 किताबें हैं। सिंधी शिक्षा में जैसे सर ने भाषा आंदोलन की बात की, तो ये भी एक आंदोलन है जो 2013 से चल रहा है, आगे भी सब संस्थाएं, गवर्नमेंट, नॉन गवर्नमेंटल संस्थाएं मिलकर इसमें कार्य कर रही हैं, और हम इस NCPSL के इस मंच के माध्यम से मैं उन स्टूडेंट्स को एड्रेस करूंगा जो कच्छ और राजस्थान में रहते हैं, सिंधी भाषा तो जानते हैं लेकिन जो हमारी उपभाषाएं बोलने वाले कच्छी और थली बोलने वाले हैं वो भी सिंधी भाषा को लेके आइए, इसमें ये कर सकते हैं। तो थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद जयेश। मुझे अपना बचपन याद आ गया, पिताजी मुझे लेकर के जब गेहूँ खरीदने जाते थे तो मुझे भी साथ लेकर जाते थे, बहुत छोटा होता था तो जिस दुकान पर जाते थे बोरे में से वो एक चाकू लगाता था और कुछ दाने निकाल के देता था। आप सब लोग उस दौर के अगर जो होंगे वो, और उसमें से कुछ दाने देख करके और पिताजी कहते थे ये बेकार है, ये अच्छा है, ये अच्छा है, इसको पैक कर दो, वो मुश्किल से एक मुट्ठी दाने होते थे। तो आज हम सब साहित्यकारों ने, लेखकों ने आपको कुछ मुट्ठी के वो दाने दिए, तो हम सबको 2-2 घंटे बोलना था, हमने मात्र कुछ दाने आप लोगों के सम्मुख रखे हैं, और उन दानों से आप लोग समझ लीजिए कि कितने महत्वपूर्ण आप गेहूं के बोरे यहां पर रखे हुए हैं। आप सब लोगों का बहुत बहुत आभार, चूँकि NBT ने ये समय निर्धारित किया इसलिए उनके समय को सलाम, लेकिन NBT के निदेशक को और उनके अध्यक्ष महोदय को इस मंच से सूचना दे दीजिएगा बहन, कि ये जो पहले 1.5 घंटे का कार्यक्रम होता था उसे 1 घंटे पे समाप्त न करें, पुनः वापस 1.5 घंटे पर लेकर के जाए, 1.5 घंटे में भी हमको बोलने के लिए और समय चाहिए होता है। आप सब लोग पधारे, बहुत बहुत धन्यवाद। अंत में कुछ फोटो खींचेंगे, आप सब लोग के लिए जलपान की व्यवस्था है, और जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरा वो फॉर्म भर दें, और मैं अपने उन लेखकों को उनके द्वारा बोले गए वाक्यों के बाद सम्मान करता हूँ। सामान्यतः सम्मान पहले किया जाता है, लेकिन सिंधी व्यापारी ने देख लिया कि तारों में दम है, अब उसके बाद मैं उन लोगों का सम्मान करता हूँ, इसलिए ये थोड़ी सी चूक हुई है। आप सब लोग पधारे, बहुत बहुत धन्यवाद। विद्यार्थी हैं, विविध भाषा भाषी हैं, विविध यूनिवर्सिटी के हैं, इग्नू के हैं, DU के हैं, बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर, और टीचर्स हैं, सिंधी समाज के लोग हैं, हमारे इंदर भाई जी हैं जो पहले पूर्व सदस्य थे, सब लोग पधारे, आप लोग का बहुत बहुत आभार। इसी तरह प्यार करते रहिए, आते रहिए, सिंधी भाषा के विकास के लिए काम करते रहिए।